जम्हाई यानी कि यौनिंग ये अल्लाह को बिल्कुल नापसंदीदा चीज़ है। पहले मुझे भी नहीं पता था, लेकिन जब से मैंने एक हदीस सुनी तब मुझे पता चला कि ये अल्लाह को बिल्कुल पसंद नहीं है। यौनिंग जमाई शैतान की तरफ से आती है। तो जब भी कोई इंसान जमाई लेता है, यौनिंग करता है, तो शैतान उसको देखकर हंसता है। तो हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब भी तुम्हें जमाई आए तो उसे रोको, अपने हाथों से रोकने की पुरजोर कोशिश करो। इस पता चल चुकी है, तो अब आपका फर्ज है कि इस हदीस को हर एक दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, जिससे कि वो इस काम से बच सके जिसको हमारे नबी सलाम ने मना फरमाया है। और हाँ, इसमें आपको शैतान रोकने की कोशिश जरूर करेगा, लेकिन आपको रुकना नहीं है। आपको हर एक के साथ ये वीडियो शेयर करना है ताकि सब इस अमल से बच सके। जज़ाकल्लाहु खैर।